अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग सब कैसे हैं? ठीक है, मैं नौशाद। आज मैं अगेन आपके लिए एक अच्छी सी वीडियो लेके आया हूँ। आज आपको मैं बताऊँगा कि स्टार डाटा कैसे चलाते हैं। पहले आपको मैं कंट्रोल वायरिंग की डायग्राम बना के दिखाऊँगा, तो आपको समझ लग जाएगी कि कंट्रोल वायरिंग कैसे करते हैं। डिफरेंट डिफरेंट जो से है अपना, जैसे स्टार डाटा को समझते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट तरीके से कंट्रोल वायरिंग बनाते हैं। मेरा अपना तरीका है कंट्रोल वायरिंग बनाने का। आप देख लें कि मेरा तरीका आपको कैसा लगा। लेट बी स्टार्ट। पहले क्या करेंगे, एक लाइन लगा लेंगे हम। लाइन 1, एक छोटा सा फ्यूज़ लगा लेंगे। F1 2 एम्प्स। उसके बाद एक फिर हमारा करंट जाएगा ओवरलोड में। ठीक है, ओवरलोड के एनसी में से गुजर के फिर जाएगा हमारा पुश बटन के नॉर्मली क्लोज से पुश बटन के नॉर्मली ओपन में स्टार्ट बटन। ठीक है, स्टॉप स्टार्ट। उसके बाद यहाँ पे हम लगाएंगे अपना मेन कॉन्टेक्टर की एक्सिलरी। नेगेटिव हम सब कॉमन कर देंगे। हमारा मेन डेल्टा का कॉयल कॉमन नेगेटिव, हमारा स्टार का कॉन्टेक्टर, हमारा टाइमर। ठीक है, टाइमर इसमें सर्किट में टाइमर को मैं ऑफ कराऊंगा। अच्छा, उसके बाद अभी क्या करूंगा मैं कि ये मेरा हो गया पुश बटन। ये मैंने पुश किया सीधा स्टार की एक्सिलरी में, और ये नॉर्मली क्लोज। यहाँ से फिर मेरा डी की नॉर्मली क्लोज। ये हो गया मेरा टाइमर। ठीक है, यहाँ से मैं क्या करूँगा, टाइमर के कॉमन से इसके कॉइल में टाइमर की। ठीक है, ये पुश किया मैंने, करंट गया यहाँ से, गया ये जाके ये टाइमर ऑन हुआ। पहले टाइमर हमारा ऑन होगा, उसके बाद क्या होगा, फिर डेल्टा के नॉर्मल क्लोज में जाएगा। ये जाके क्या करेगा, स्टार को ऑन कर देगा। ठीक है, उसके बाद फिर क्या करूँगा मैं, यहाँ से स्टार की अगली तरफ दोनों को मैं आपस में लूप करूँगा। यहाँ से एक वायर निकाल के मैं मेन कॉन्टेक्टर के साथ जोड़ दूँगा। ठीक है, और इधर मैं लगा दूँगा होल्डिंग की वायर हमारी। बस ये मेरी होल्डिंग की वायर है। ठीक है, जब पुश किया ये करंट गया। ठीक है, ये गया, ये टाइमर में से सबसे पहले टाइमर ऑन हुआ। टाइमर के बाद टाइमर के क्लोज में से करंट गुजरा, डेल्टा के क्लोज में गया। डेल्टा के क्लोज में से स्टार के कॉइल को उसने एनर्जाइज कर दिया। जब स्टार का कंडक्टर मेरा एनर्जाइज हुआ तो ये क्या, इधर ऑलरेडी मेरी ये पुश वायर लगी हुई है। ये ऑलरेडी में यहाँ होल्डिंग वायर लगी हुई है। जब ये लगेगा तो ये एनर्जाइज होगा, एक्सिलरी क्लोज होगी। जब एक्सिलरी क्लोज होगी क्या होगा, करंट नीचे आएगा। ठीक है, ये मेरा मेन भी साथ ऑन हो जाएगा। ठीक है, जब ये मेरा ऑन होगा फिर क्या, पुश छोड़ देंगे, करंट यहाँ से ख़त्म हो जाएगा। फिर यहाँ से करंट जाएगा हमारा ऐसे। जब ये होल्ड हो जाएगा फिर करंट हमारा ऐसे जाएगा, ऐसे करके टाइमर ऑन होगा, और ये डाटा हमारा स्टार का डाटा हमारा ऑन होगा। फिर क्या होगा, जब टाइम को जो भी टाइम सेट किया होगा हम लोगों ने, तो फिर टाइम कटेगा। जब टाइम कटेगा इसका होल्डिंग कट जाएगा करंट। यहाँ से जब होल्डिंग कटेगा तो करंट ये डाटा हमारा ऑफ हो जाएगा। जब ये ऑफ होगा
तो ये एक्सिलरी हमारी ओपन हो जाएगी। तो ये यहाँ से हमारा करंट इधर आ जाए क्लोज में, यहाँ से स्टार के क्लोज में से हम क्या करेंगे, वायर हम दे देंगे इसको डेल्टा को, तो हमारा डेल्टा हमारा फिर ऑन हो जाएगा। तो फिर हमारा डेल्टा और मेन वाला चलते रहेगा। इस तरह से हमारा ये, इसे हम कहते हैं स्टार डेल्टा की कंट्रोल वायरिंग। ठीक है, होप आपको बात समझ लगी है। ये होगी हमारी कंट्रोल वायरिंग। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं दिखाऊंगा कि इसकी हमने पावर वायरिंग कैसे करनी है, फिर उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि इसकी प्रैक्टिकल वायरिंग कैसे करनी। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि इसकी पावर वायरिंग कैसे करनी है। ओके, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।